अगर आपके मोबाइल में कोई भी साउंड सुनाई नहीं दे रही है तो किस तरीके से उस प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे। दोस्तों, अगर आप किसी से कॉल पे बात कर रहे हो तो सामने वाले की आवाज़ भी आपको सुनाई नहीं दे रही है, अगर आप कोई भी गाना सुन रहे हो, यूट्यूब में वीडियोस देख रहे हो, या फिर अगर अपने मोबाइल पे कुछ भी कर रहे हो, आपको साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रही है, तो इस कंडीशन पे किस तरीके से उस प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे, आज मैं आपको इस वीडियो में 3 तरीका बताने वाला हूँ। दोस्तों, ये तीनों तरीका बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। मेरे मोबाइल में भी ये कंडीशन आया था, प्रॉब्लम हुई थी, और मैंने 3 ट्रिक्स का यूज़ करके एक ट्रिक जरूर आपके में यूज़ होने वाला है। ये 3 तरीके में से एक तरीका जरूर आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है। तो चलो दोस्तों, तीनों तरीका जानते हैं और अपने मोबाइल को किस तरीके से आप बिना मार्केट जाए, बिना शॉप जाए, आप घर पे ही ठीक कर सकते हो। दोस्तों, ये जो मैंने तरीका बताया है बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो, बिल्कुल 100% तो बिल्कुल नहीं, लेकिन 80 से 90% आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। तो फ्रेंड्स, चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल शुभम YT। चलो कुछ नया सीखते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा, सबसे पहले जिस वीडियो को आप देख रहे हो आपको इस पर लाइक कर देना है। इस वीडियो को लाइक करने के बाद नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा है, जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा इस चैनल को। सब्सक्राइब करने के साथ इसके साइड में आपको बेल आइकन दिख रहा है, उसको ऑल पे कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिलेंगे। और कमेंट बॉक्स में एक अच्छा से कमेंट कर दीजिएगा ताकि मुझे भी बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिले और आपको हर वीडियो सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप अपने मोबाइल पर किसी से बातचीत कर रहे हो या फिर गाना सुनते हो, कोई वीडियोस देख रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, सुनाई नहीं देता है, ये कभी कभी अचानक प्रोसेस भी होता है कि अचानक से बंद हो जाता है या फिर कभी कभी हमेशा के लिए बंद हो जाता है। तो इस कंडीशन पे आपको करना क्या है, जो पहला उपाय है, जो पहला तरीका है, ध्यान सुनिएगा दोस्तों, बहुत ही अच्छा उपाय है। पहला उपाय जो मैं आपको हर वीडियो में कहता हूँ, अगर आपके मोबाइल में स्क्रीन प्रॉब्लम हो रही है, अगर स्क्रीन टच काम नहीं कर रहा अच्छे से, हैंग प्रॉब्लम हो रही है, थर्ड हो जाएगा स्टोरेज प्रॉब्लम हो सकती है, अगर आपके मोबाइल में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो सबसे पहला बेसिक उपाय और सबसे यूजफुल उपाय है जो कि है मोबाइल को रीस्टार्ट करना। दोस्तों, आपके मोबाइल में साइड में पावर बटन होता है, इसे आपको 2 से 3 सेकेंड होल्ड करके रखना है। देख सकते हो, मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर से। तो दोस्तों, ये ऑप्शन आपको हर मोबाइल पे मिलेगा ही मिलेगा, कुछ ऑप्शंस ना मिले लेकिन ये आपको पावर ऑफ, रीबूट, ये ऑप्शन आपको मिलेगा ही मिलेगा। आपको सिंपली से अपने मोबाइल को रीबूट कर लेना है, रीबूट करना है या फिर पावर ऑफ करके पावर ऑन कर लेना है। तो ये पहला तरीका है जो कि मोबाइल को रीस्टार्ट करना, जो कि बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। और जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हो उसमें से 50 to 60% लोगों का यही तरीका काम आ जाएगा और उनके मोबाइल में वॉइस आ जाएगी। अगर उनका यूजफुल हो जाता है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अब जिन लोगों का ये यूजफुल नहीं होता है, इनके लिए एक सेकंड तरीका, ये ट्रिक भी बहुत ज़्यादा यूजफुल हो सकता है आपके लिए। दोस्तों, इसके लिए आपको एक ईयरफोन की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों, यहाँ पर से आपको मैं बहुत ही आसान तरीके से बता रहा हूँ, आपको सिंपली से एक ईयरफोन लेना है जो अच्छे से काम करता हो, ठीक, उसको काटना नहीं है, आपको सिंपली से ईयरफोन का जो लीड आपको मोबाइल पे लगाना है और जिस तरीके से आप ईयरफोन का यूज़ करते हो मोबाइल पे लगा के वैसे ही आपको लगाना है। और सिंपली से आपको कोई भी यूट्यूब का वीडियो ओपन कर लेना है या फिर कोई भी आपको साउंड को ओपन कर लेना है, जैसे म्यूज़िक, अगर आप सॉन्ग सुनना पसंद करते हो तो 2 से 10 सेकेंड आपको, 5 से 10 सेकेंड आपको कोई भी सॉन्ग सुनना है या फिर वीडियो में कोई भी वीडियो देखना है। और जैसे आप 10 सेकेंड वीडियो देख लेते हो, आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज कर लेना है या फिर सॉन्ग सुन रहे हो तो उसको पॉज करके आपको लीड निकाल लेना है, ईयरफोन को हटा लेना है, उसके बाद आपको फिर से उसे प्ले कर देना है। तो इस कंडीशन से भी आपकी जो वॉइस है, वो जो भी आपकी साउंड है वापस आ जाएगी। दोस्तों, इस तरीके को आपको दूसरे तरीके से ही बताता हूँ। आप यहाँ पर से सिंपली से लीड लगाए रहोगे और ईयरफोन में आप सुनते रहोगे कुछ भी गाना, ठीक। अब आपको करना क्या है, सिंपल से क्या करना है, अचानक से गाना सुनते सुनते या फिर वीडियो देखते देखते आपको लीड को जल्दी से हटा देना है। हटाने से क्या होगा, जो भी आप वीडियो देख रहे हो, सॉन्ग सुन रहे हो, वो पॉज हो जाएगा। आपको क्या करना है, उसे फिर से अपने हाथों की मदद से उसे ऑन करना है, तो सिंपल से आपके जो साउंड है वो ठीक हो जाएगा। तो ये 2 तरीका आपकी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। दोस्तों, ये जो सेकंड तरीका है उसे वापस से रिपीट करके आप सुन सकते हो मैंने क्या कहा है। तो ये दोनों तरीका आप लोग यूज़ कीजिएगा। इस वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, और भी अच्छे तरीके से आपको मिलते रहेंगे। अब दोस्तों, जो तीसरा तरीका है, अगर ये दोनों तरीका आपके काम नहीं आता है तो तीसरा तरीका आपको यूज़ करना पड़ेगा। ये है आपको रीसेट। रीसेट का मतलब होता है कि आपको मोबाइल को
पूरा वापस से रीसेट करना पड़ेगा। सिंपल से मोबाइल पर रीसेट का भी ऑप्शन होता है। रीसेट का मतलब ये होता है आप अपने मोबाइल में सारा कुछ डिलीट करना चाहते हैं, मतलब अपने मोबाइल को जैसे नया मोबाइल होता है इस तरीके से आप पूरा उसे कर सकते हैं। तो रीसेट का मतलब ये भी होता है, एक तरीका और भी है। रीसेट का फ़ायदा ये होता है कि दोस्तों अगर आपके मोबाइल पे कोई भी ऐसी एप्लीकेशन है या फिर कोई भी ऐसी प्रॉब्लम हो रही है जो सॉल्व नहीं हो पा रही है, तो रीसेट करने में वो एप्लीकेशन डिलीट हो जाएगी या फिर जो भी इसमें प्रॉब्लम्स हो रही होगी वो सॉल्व हो जाएगी। तो अब आप लोग बोलोगे कि रीसेट करने से हमारे जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, फ़ोटोज़ हैं, सारा कुछ डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है कि व्हाट्सएप का बैकअप कैसे लाएं। आपको मेरे चैनल पे ये वीडियो मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हो। सेकंड चीज़ ये भी कि आप अपने मोबाइल का, एंड्रॉयड मोबाइल का पूरा बैकअप, जो कॉन्टैक्ट हिस्ट्री है या फिर आप डॉक्यूमेंट्स हैं, फ़ोटोज़ हैं, उनको भी आप ले सकते हो, उनका भी आप बैकअप बना सकते हो पूरे एंड्रॉयड मोबाइल का, क्योंकि आपको रीसेट के बाद वो सारा चीज़ यूज़ में आ जाएगा वापस से। तो ये भी मैंने अपने चैनल पे बनाया हुआ है वीडियो, आप जाके मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तीनों तरीका बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। रीसेट बहुत ही अच्छा उपाय है, आप लोग कर सकते हो, लेकिन रीसेट करने का एक नुकसान ये होता है कि हमारे जितना भी मोबाइल में चीज़ें हैं वो डिलीट हो जाती है, जिसके लिए मैंने उपाय बता दिया है, आप बैकअप कर सकते हो। अब आप जाके मार्केट में जाके पैसे खर्च करने से अच्छा ये तीनों उपाय कर लें तो आपका ठीक हो जाएगा। ये काफ़ी 80 से 90% लोगों का ये ठीक हो चुका है। मैंने भी अपने मोबाइल में ये चीज़ किया है, तभी आपको मैंने बताया इसके बारे में, क्योंकि मेरा भी मोबाइल ठीक हुआ है इसी की वजह से। पावर ऑफ करने से मेरा मोबाइल जो है वो ठीक हो गया था रीसेट करने से। आपके में भी तीनों में से कोई एक तरीका बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा। दोस्तों ये वीडियो थोड़ी लंबी बन गई होगी, लेकिन आप लोग को मैंने बेसिक्स समझा दिया है किस तरीके से आप लोग 3 तरीका का यूज़ करके अपने मोबाइल में साउंड को ठीक कर सकते हो। और भी बहुत सारे तरीके हैं, मैं आने वाले वीडियोस में उसको भी बताऊंगा। ये सारे बेसिक तरीके हैं जो हम लोग घर पे ही बिना पैसे खर्च किए खुद से एक बार ट्रिक करके देख सकते हो कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।